सुबह के बज चुके हैं 6 और आज मुझे बहुत देर हो गई है उठने में, क्योंकि बारिश आई थी कल रात को तो बाहर अंधेरा हो रखा था। तो मैंने सोचा अभी टाइम है, तो मैं यहाँ से उठ के सीधा किचन में गई और मैंने जो पानी गर्म करके रखा था रात का बोतल में वो पिया बिना कुल्ले के। तो यहाँ पे मैं पानी पीने के बाद मैंने चाय बनाई, थोड़ा मलाई थी उसको निकाली मलाई वाले बर्तन में। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सही होंगे और मैं भी सही हूँ। तो आज हमारे प्रकाश नगर देहरादून में मौसम ये है, पूरा मतलब कल रात इतनी बारिश आई है, अभी भी बूंदाबांदी हो रही है। उधर देखो हिमाचल की पहाड़ियाँ भी पूरी बारिश आने को है और पूरे बादल छाए हुए हैं काले काले। पूरा मौसम ये है प्रकाश नगर का नज़ारा आज। तो वहाँ पे हमारा तिरंगा भी लहरा रहा है। वहाँ पे पुलिस स्टेशन है तो वहाँ पे तिरंगा लहरा रहा है और बारिश आ रही है। तो मैं जल्दी से वीडियो बना के बहुत जल्दी है। तो उधर देखो बादल लग रहे हैं और ये है जौनसार क्षेत्र, यहाँ भी बादल लगे हैं और बारिश आने वाली है। इधर जौनसार पड़ता है, हमारे काश्मीर में बहुत नज़दीक है। ये देखो हिमाचल, ये भी हिमाचल है। तो बारिश आ रही है, मैं तो चलती हूँ नीचे। ओहो, बारिश आ रही है, मैं तो जाती हूँ नीचे। तो मेरे पूरे घर के अंदर ना पानी घुस गया है। मुझे आज दिन भर वही सफाई करनी पड़ेगी और मुझे स्कूल भी जाना है अपने बेटे का रिपोर्ट कार्ड लेना। तो देखो ये गद्दा भी कल रात भीग गया पूरा, खिड़की से बारिश आई। खिड़की वाला दरवाज़ा बंद नहीं था, कांच वाला था। धूप आएगी तो अंदर डालूंगी, नहीं तो रहने नहीं है तो क्या करेंगे। यहाँ में पानी पानी हो रखा दिखाई दे रहा होगा आपको। आराम से भी फिसले होंगे। और ये वाला गद्दा भी भीग गया। फिर यहाँ पे बनाई है मैंने पापा को काली चाय और उसमें नींबू निचोड़ा, थोड़ा काला नमक दे के पापा को देने चले गई। तो तब तक कैमरे के सामने मेरा बेटा देखो कैसे नमूने पेश कर रहा है अपने, और बदमाश। और उसके बाद मैंने औरों को भी चाय दी, अपने को, अपने हस्बैंड को और अपने बेटे को। इसने पता क्या किया, वो पानी में जब तक करेगा नहीं तो उल्टा काम होगा। देखो कौन बात है, सारा नहीं किया हम को पता मिठाई नहीं है। आज तो हो गया आपको नहीं अच्छी भी आता ना बोला, बारिश अच्छी भी नहीं आता हो गई। ये देखो चाय पी के फिर लेट गए दोनों के दोनों। ये साहब जी, ओ साहब जी, इसके दादा ने इसको मोबाइल दिया। जब हम देते हम पे ऐसे चिढ़ते हैं कि मोबाइल दे रखा उसको, और अपने आप देखो सुबह सुबह पकड़ा दिया उसको और वो लगा गेम खेलने। शेर जी इधर देखो, देखो फिर दो गौर से देखो, देखो गौर से देखो। उठ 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 आज उठ, क्या देख रहे भूत की तरह। उठ उठ उठ। थोड़ा बारिश बंद हो गई तो फिर 5 मिनट बाद इतनी ज़्यादा बारिश थी, तो कितनी बारिश आ रही था। तो मैंने थोड़ा यहाँ पे वीडियो क्लिप बारिश करने के लिए, तो इतनी बारिश आ रही। ये लड़का क्या दिखाने जरूरी, चोट लगा के ये उल्टे उल्टे काम, उल्टे उल्टे काम। तो ये इसके पापा लाए थे ये अरबी ऊपर गांव से बहुत लाए थे 4-5 किलो, और आधा हमने खा लिया। तो ये बची थी, इनमें तो ये आ गई नूर क्या बोलते हैं, और ये जम गई। तो मैं इसको बनाऊंगी अभी नाश्ते में, चाय के साथ खाएंगे। सुबह सुबह जब मैं उठ के बाहर आई तो मैंने देखा मेरे पूरे घर के अंदर पानी घुस रखा, क्योंकि कल रात ना बहुत बारिश आई और तूफान भी आया, तो उस वजह से पानी पूरे घर के अंदर घुस गया था। तो मैंने सोचा भाई ये तो बहुत गड़बड़ हो गए, मुझे तो बच्चे के साथ स्कूल भी जाना है और कब इतना काम करूँ। तो मैंने फट से पकड़ा वाइपर और लग गई अपने काम में। तो बाहर बालकनी में ना तूफान की वजह से मिट्टी भी आ गई थी, तो वो गीले होने के कारण यहाँ पे बहुत गंदा लग रहा था। तो मैंने यहाँ पे भी क्लीन करा और उसके बाद मैं आई सीधा सीढ़ियों में। तो सीढ़ियों में भी बहुत पानी जमा था और मैंने वो पानी पोछे के कपड़े से पोछे के बाल्टी में भरा। मैंने नीचे नहीं गिराया, अगर नीचे गिराती तो मेरी सास फिर से तमाशा करना लग जाती। तो मैंने सोचा ये तमाशा क्यों हो सुबह सुबह। तो मैंने पानी बाल्टी में भरा और बाथरूम में गिरा दिया। फिर मैं आई किचन में और जो अरबी मैंने उबालने रखी थी वो उबल चुकी थी, तो मैंने उसे छिल दिया। और
फिर मैं आई कमरे में और कमरे को क्लीन करने लग गई अच्छी तरह से। और यहाँ मेरा बेटा मुझे परेशान कर रहा था। कमरे में ना लाल लाल चींटियाँ आ रही और जहाँ भी मीठा गिर रहा है चींटियाँ घुस जा रही है। तो कमरा साफ़ करने के बाद मैंने लगाया झाड़ू सब जगह। और झाड़ू लगाने के बाद किया मैंने पोछा मैंने अपने कमरे, किचन, लॉबी जहाँ पानी गिर रखा था वहाँ पोछा लगाया। और घर की सफाई करने के बाद मैं नहा के मैंने पूजा किया। पूजा के बाद मैं फिर आ गई किचन में और फिर मैंने दोबारा चाय बनाई। और जो अरबी मैंने कट के रखी थी उसको मैंने छौंका, क्योंकि घर में 2 बार चाय तो बनती है, 2 सुबह के टाइम पे। फिर सबसे पहले मैंने पापा को दी है चाय, उसके बाद हम सब ने पी है चाय। फिर यहाँ पे मैंने और मेरे हस्बैंड ने अरबी और चाय पी। तो मेरा बच्चा यहाँ पे मुझे परेशान करने लग गया। फिर वहाँ पे से मैं किचन में आई। किचन में जो बर्तन थे वो मैंने क्लीन करा, क्योंकि स्कूल भी जाना है तो जल्दी जल्दी से काम निपटा के दाल चढ़ा के चली जाऊँगी। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करती हूँ। आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय।